दोस्तों, अगर आपके मोबाइल का पूरा साउंड समाप्त हो चुका है, आप अपने मोबाइल के अंदर कोई भी वीडियो या ऑडियो देखते हैं या फिर सुनते हैं तो सही से सुनाई नहीं देता है, जिसके कारण आप काफी परेशान रहते हैं, तो आप थोड़ा टाइम निकालकर मेरे इस वीडियो को देख लीजिएगा। आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के साउंड प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा धांसू ट्रिक बताने वाला हूं, जो अगर आप अपने मोबाइल के अंदर कर लेते हैं ना, तो आपके मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को भी दबा के लाइक कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर हम लोग को सर्च बार में सिंपली सर्च कर देना है वॉल्यूम बूस्टर। जैसे ही सर्च करेंगे ना, तो हम लोग के सामने ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो इसी एप्लीकेशन को हम लोग को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसी एप्लीकेशन के थ्रू हम अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन अब मेरे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो रहा है, तो यहाँ पर हम लोगों को थोड़ा देर वेट कर लेना है। अब दोस्तों, ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। चलिए ओपन पर क्लिक करते हैं। दोस्तों, जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर हम लोगों को अलाउ परमिशन देना होगा। देन इसके बाद हम लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, ये एप्लीकेशन हाफ ही ओपन होगा। यहाँ पर देखिएगा सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर भी सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर भी क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिएगा शो वॉल्यूम कंट्रोल इनेबल रहेगा और नॉन यूनिफॉर्म बूस्ट भी इनेबल रहेगा। और सबसे नीचे मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का जो ऑप्शन दिए हुआ है ना, तो हम लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप अपने मोबाइल के साउंड को 70%, 80%, 90% और 100% इंक्रीज कर सकते हैं। हम लोगों को 70 से 80% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद बैक आ जाना है। अब मैं आप लोगों को अपने मोबाइल के साउंड को टेस्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। पहले मैं आप लोगों को अपने मोबाइल के यूट्यूब के अंदर कुछ ओपन करके यहाँ पर इस वीडियो को चला के देखते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोग। अब देखिए, मैं अपने साउंड को इंक्रीज कर रहा हूँ, तो साउंड सुनिएगा मेरे मोबाइल में। देख सकते हैं मेरे मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया है। चलिए मैं इसको और ज्यादा इंक्रीज करके आप लोगों को सुना देता हूँ। चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही तो आप लोग देख सकते हैं मेरे मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहा है। जैसे जैसे यहाँ पर बूस्ट वॉल्यूम को बढ़ाएंगे ना, वैसे वैसे मेरे मोबाइल का साउंड काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल के साउंड को अपने हिसाब से इंक्रीज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त लोगों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को 4 गुना इंक्रीज कर सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।